गेट करते बोलो सेट करते कोई दिक्कत नहीं हमें ना बनाओ गेट पर जो करने दिक्कत हो ना भैया स्टेरिंग वाला हम लोग सब लोग नया लगा देंगे अब क्या करना है नया लगा जब चेक कर लेते हैं हम लोग आइए मान लीजिए मिस्त्री ऐसा नहीं आपको भेज रहे हैं आप आपका इच्छा दीजिए ये क्वालिटी वाला आप जो टाइप लगाएंगे तो बोलेंगे कि बिल जाता है वो लगा तो देखिए नेट के हमको किसी का पुराना टायर है इससे देखिए 2 का है गाड़ी में है तो किसी आप जो बोला P1 आप चलिए लगा देखिए टिकट अगर हट जाता तो बहुत बढ़िया है हमको तो 90% चांस हट जाएगा ये बाबू को आपके बड़ा झगड़ा है आपको नहीं काम करने बात करा देंगे नहीं चलाने भी करा नहीं आपको तेरी उठा लगेगा ना कंटिन्यू में चलाने भी अच्छा लगेगा गाड़ी लगे खिल के चला लगेगा लगे तब पे चला वो तो यार यार अरे बस कटिंग ना रे सब ले गया बस चलेगा जब ना मत करो